सुनना, 3 बजे इतना सिगरेट पिलाते ना, हम पिलाते तुमको, समझा? अबे तो सिगरेट का पैसा भी तो हम देते हैं। अबे चल ना भाई, कौन घुमाता तुमको दिन भर इधर उधर? अबे तो तुम फ्री में नहीं घुमाता बाइक में तेल हम भराते हैं और वही तेल से तू अपना मलवा को लेके जाता अबे घुमाने के चल ना, लिए। मेरे पास तो मेरा गर्लफ्रेंड भी, तेरे पास वो भी नहीं है, समझा? जब भी लड़ाई होता तो गर्लफ्रेंड को बीच में ला करके बोलते रहता काहे रो रहा? चुप चुप। जब उसको बोलना लड़ना तो मर्द के जैसा लड़ेगा ना। नहीं बोले भाई दोबारा, आंटी समझाइए ना, नहीं बोले। मेरा अच्छा चुप चुप मेरा गर्लफ्रेंड नहीं कैसे बोलेगा हमको। चुप चुप।